सबसे पहले हमारे जितने भी यूट्यूब चैनल में हमारा फैमिली जो ग्रुप है, उसके बाद इंस्टा फैमिली है, मैं सबसे पहले उन सभी लोगों को बताना चाहता हूँ, सभी भाई बहनों को, कि हम वीडियो आप लोगों के ग्रुप में या अपने ग्रुप में हम डाले हुए थे यूट्यूब चैनल पर भी और इंस्टाग्राम पर भी, इंस्टा पेज पर भी, कि नोट्स के बारे में अपने डाले हुए थे, रॉयल कोचिंग के बारे में। ठीक, कि जो हम जो नोट्स बनवाए हैं बाबू, ये जो 2026 में 10th एग्जाम जो देने वाले हैं उन बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। और ये जो नोट्स दिखाई दे रहा है ये संस्कृत का नोट्स है। ठीक, यहाँ पर ऑल सब्जेक्ट लिखा गया है, ऑल सब्जेक्ट लिखा गया है, लेकिन यहाँ पर संस्कृत नहीं लिखा गया है। तो ऑल सब्जेक्ट का मतलब है कि सभी विषय के नोट्स हम अपने यहाँ से प्रोवाइड करेंगे सभी बच्चों को। जितने भी बच्चे हमारे यहाँ 10th क्लास में पढ़ते हैं, सभी बच्चों को हम अपने यहाँ से प्रोवाइड करेंगे नोट्स। ठीक, अगर ये नोट्स को पूर्ण रूप से अगर ये पढ़ लेते हैं ना, तो उनको 100 नंबर का एग्जाम होता है, लेकिन अब तो देखा जाए तो 200 नंबर का एग्जाम हो रहा है, 200 नंबर का पेपर बन रहा है, 100 नंबर का आपका ऑब्जेक्टिव बन रहा है कोई भी सब्जेक्ट में, और 100 नंबर का आपका सब्जेक्टिव बन रहा है। तो 200 नंबर में आपको 100 नंबर लाना है। ठीक, अगर ये हमारे नोट से कोई भी बच्चा अगर बच्ची पढ़ते हैं ना, अगर वो टॉप ना है अपने क्लास में, अपने स्कूल में, अपने गाँव में, तो बोल सकते हैं बच्चे कि भैया आपके नोट्स बढ़िया बताओ। ठीक, उसके लिए हम जिम्मेवार रहेंगे। ठीक है, तो इस नोट्स को ज़्यादा से ज़्यादा लोग का शेयर कीजिए और सभी लोग स्टोरी डीपी सब लोग लगाइए। ठीक है, ताकि भैया और आगे की तरफ ग्रोथ करें, और आप लोग भी ग्रोथ कीजिए पढ़कर, और आप लोग की ग्रोथ से मेरा नाम हो जाए, ताकि हर जगह से नाम आए गोविंद भैया गोविंद भैया। ठीक है, तो यही बताना चाहता हूँ आप लोगों से। मन में अगर सब लोग पढ़ाई कीजिए और सब लोग नोट्स आकर ले जाए।